हेलो गाइज़, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम एक मानसून स्नैक्स बना रहे हैं जिसके लिए पैन में ऑयल, वाटर, चिली फ्लेक्स, जीरा, सॉल्ट और सूजी लेकर अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसका एक डो बनाएंगे। अब इसमें हम पोटैटो, कोरिएंडर ऐड करके अच्छा सा मिक्स करेंगे। अब इसके अपने अकॉर्डिंग शेप एंड डिज़ाइन बनाएंगे। अब इसे हम डीप फ्राई करेंगे। आप चाहें तो माइक्रोवेव या सैलो फ्राई भी कर सकते हैं और इसे सॉस या चाट मसाले के साथ सर्व करें। थैंक यू, एंजॉय।